केवल इधर हो, तुम्हें पुण्य मिलेगा, तुम्हारी वजह से कईयों को मिलेगा। और लव देखो फाउंडेशन सही ढंग से चले। हेलो, ये देखो कितने मिनट के बाद गुरुजी। Our nation by playing our national anthem.
Thank you.
develop individuals who will be competent enough to change the environment to greater conformity with moral ideals, while serving their duties to provide quality ideal services to community with compassion and commitment. Our ultimate mission is to provide standard eye healthcare services to those underserved community of the society who have only limited access to eye healthcare due to low income, disability, or other restrictions by organizing various screening and medical eye camps, along with developing fixed facility patient-centric infrastructure across North India. So, in the present unprecedented times of COVID-19 pandemic, the role of the foundation has undergone a sea change in the last 1 year. And now the our healthcare delivery system needs to be geared to address the fundamental challenges that have emerged out of this disease. It requires our institutions to be safe, fitter, professionally prepared, and always ready to convert challenges into opportunities. Here at Manthan Eye Healthcare Foundation, we value our intellectual, spiritual capital and nurture it through a perfect blend of the traditional as well as contemporary ways and means for the comprehensive development of our NGO. A step ahead of the community outreach camps, we now have moved into the arena of a fixed facility center, that is Vision Center model, by the name of Manthan Eye Institute, so that in every coming year, the society at large is benefited with the well-equipped professionals who can significantly contribute to the value creation process of developing affordable quality eye healthcare infrastructure for the underserved vulnerable community. Welcome again to one and all. Now, it's time to sink into the depth of bliss and enjoyment, and for this today I invite Dr. Sumit Rova, our founder patron, to carry forward the program of facilitation of our distinguished guest. Thank you so much. One of our best volunteer students, our best fellow, and I'm delighted to be here in front of such an auspicious gathering in front of my spiritual master, Sri Swamiji Maharaj, and also it gives me immense pleasure that I am with all of them. आप सभी लोग वही लोग हैं जो हमारे साथ इस जर्नी में जुड़े 1975 से ये जर्नी स्टार्ट हुई है. ये जो मंथन आई हेल्थ केयर फाउंडेशन है, इसकी जो बुनियाद अगर मैं बोलूँ फाउंडेशंस हैं वो तो सन 1975 से हैं. हमारे साथ हमारे बीच में परम श्रद्धे हमारे गुरुदेव ऑनरी चेयरमैन मंथन आई हेल्थ केयर फाउंडेशन विराजमान है. और अगर इस संस्था के बारे में मैं आपको बताऊं, उसके साथ साथ हमारे पास साथ डॉक्टर टी एन आहूजा जो कि मेडिकल डायरेक्टर आहूजा आई एन डेंटल इंस्टीट्यूट हैं. अगर सर याद करें अपनी जर्नी, मैं सर को अभी इन्वाइट भी करूँगा कि कैसे जब 1970 जब हम पैदा भी नहीं हुए थे, उस दशक से 70 के दशक से जब श्री महाराज जी अपने आई कैंप करते थे, जब वो कैंप बेस्ड सर्जरीज पूरे भारत में होती थी तो सर भी आते थे. तो ये जो जर्नी है ये सर 2013 या 17 की नहीं है, ये तो 1975 से चल रही है. तो इन्हीं के मार्गदर्शन से, इन्हीं के अनुभव से जो एक हमने उन सब विचारों का, उन संस्कारों का जब मंथन हुआ, तो उस मंथन में से एक इंफ्रास्ट्रक्चर और एक फॉर्मल इंस्टीट्यूशन निकला, जिस एनजीओ को हम मंथन आई हेल्थ केयर फाउंडेशन के नाम से जानते हैं. 2013 में मैं गुरु नानक आई इंस्टीट्यूट, गुरु नानक नेत्र केंद्र जो है, जो दिल्ली विश्वविद्यालय मौलाना आजाद मेडिकल कॉलेज में है, उसमें मेरे 2012 में मैंने एंट्री लिया था अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए. तब मेरे मन में एक विचार आता था कि सोसाइटी के लिए, कम्युनिटी में के लिए हम क्या कर रहे हैं. क्या मैं सिर्फ ये पढ़ाई करके एक ऑपरेशन थिएटर में जाऊंगा, अपने एक चैम्बर में बैठ जाऊंगा, और जो कि मेरे पास मतलब पेशेंट सेंट्रिक जो अप्रोच होगी कि पेशेंट आएंगे, मैंने उनको देखा, उनके साइन सिम्टम देखे और उनको कैटरेक्ट सर्जरी के लिए बोला और तुरंत ओटी में भाग गया कैटरेक्ट सर्जरी सीखने के लिए. सीख भी लिया, सब कुछ है, वो भी एक बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि अगर कोई कैटरेक्ट सर्जरी नहीं करेगा, रेटिना सर्जरी नहीं करेगा, कोई ग्लूकोमा सर्जरी नहीं करेगा, तो पेशेंट ठीक कैसे होंगे. वो एक अलग अरीना है, एक बहुत ही इसेंशियल वो है. लेकिन कम्युनिटी आउटरीच, कम्युनिटी के अंदर जाके कौन, क्योंकि हम तो अगर गुरु नानक सेंटर में बैठे हैं, एम्स में बैठे हैं, तो जो कि और वल्नरेबल कम्युनिटीज़ हैं, जो अर्बन स्लम्स हैं, जो दूर दराज के गांव हैं, उनके तक हम कैसे पहुंच सकते हैं. तो उस वही मेरे मन में सोच थी.
और श्री महाराज जी का संस्कार था, तो जो इसी जैसे सागर मंथन से बहुत सारी चीज़ें अच्छी आई थी, बहुत कामधेनु गाय आई थी, लक्ष्मी आई थी, धनवंतरी अमृत कलश लेके वहाँ से प्रकट हुए थे, उसी प्रकार जो कि श्री महाराज जी के इतने एफर्ट से 70 के दशक से जो इनके संस्कार थे, इनका आशीर्वाद और प्रेरणा थी, उससे जो उस जैसे सागर मंथन हुआ, ऐसे ही उन सब विचारों का मंथन हुआ तो मंथना हेल्थ केयर फाउंडेशन की शुरुआत हुई। कॉन्ग्रेचुलेशन टू ऑल ऑफ अस हियर फॉर 7 years ऑफ रिमार्केबल ग्रोथ, ग्रोथ इन द एसोसिएशन, ग्रोथ इन द विजन, इफेक्टिवनेस एंड क्रेडिबिलिटी। MEHF इज टुडे वन ऑफ द हैंडफुल ऑफ द प्रीमियर नॉट फॉर प्रॉफिट आई हेल्थ केयर ऑर्गेनाइजेशन in the country dedicated solely to the field of primary eye care and community eye health care and community ophthalmology. We have come a long way and I salute you all of your community outreach and evolving activism. Your effectiveness and your uncompromising commitment to the foundation's vision of a healthier vision for all. MEHF, which is Manthan Eye Health Care Foundation, is a marvelous example of what community sensitization and activism is all about. The association of these like-minded organizations coming together around for something they are passionate about and building that association into an activist organization that has significant effect and impact on the people's life. We all can be proud of the rising organizations we celebrate at this gathering, that we are making a significant impact and difference in general people's life. Let us see the organogram of our Manthan Eye Healthcare family, which is spanning across the borders for the common cause. So first, I'll explain. So first slide. So all जो भी हमारे यहाँ पे हम देख रहे हैं, जितना भी हम होते हैं, हमारे आई कैंप्स होते हैं हजारों की संख्या में, एक कैंप में हम मिनिमम 2,250 पेशेंट्स को एक दिन में। शी विल बी जॉइनिंग अस, सुशांत यूनिवर्सिटी हु प्रोवाइडेड अस विद देयर वॉलेंटियर ऑप्टोमेट्री स्टूडेंट, तो मेरी एक टीम बन गई, और कैसे कैसे ये टीम अलग अलग शहरों में गई, और आज ये है कि मैं दिल्ली में बैठा रहता हूँ, गुड़गांव में, और इंदौर, नीमच, बानसकंठा, गुजरात में आई कैंप हो जाता है, और मुझे से फोटो आती है ग्रुप में, तो मुझे पता चलता है कि मंथन फाउंडेशन की तरफ से आज वहाँ पे इतना बड़ा मेगा कैंप हुआ। तो ये सब जो हो रहा है वो श्री महाराज जी के मार्गदर्शन और आशीर्वाद से हो रहा है। उसके अलावा हमारी फैमिली में हमारे एडवाइज़र हैं, हमारे बड़े हैं, जिनके मार्गदर्शन में ये हो रहा है, जो आप देख सकते हैं, श्री मनीष ग्रोवर जी, डॉक्टर हर्षा भट्टाचार्य जी जो मेडिकल डायरेक्टर हैं श्री शंकरा देवा फाउंडेशन गुवाहाटी के, और मेरे गुरु, मेरे कम्युनिटी ऑप्थोमोलॉजी जर्नी के गाइड मेंटर डॉक्टर प्रवीण वशिष्ठ जो कि हेड हैं कम्युनिटी ऑप्थो विभाग के। आज मेरा सौभाग्य कि वो हमारे फाउंडेशन डे में भी आए हैं। उसके अलावा हमारे सिरसा से सांसद और कुछ मिनिस्टर्स हैं, और हमारे एक्स DDG ऑफ द जो कि हमारे एडवाइजरी पैनल में, प्रोफेसर मोनिका चौधरी, उसके अलावा अपने डॉक्टर मार्कंडेय आहूजा जी जो कि अब वाइस चांसलर है गुरुग्राम विश्वविद्यालय के, महाराज के डेवोट डेवोटी हैं, और हमारे KL बाबा जी जो गुड़गांव हरियाणा के एक्स ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर, ये भी हमारे एडवाइजरी पैनल में। ये MEHF फैमिली के साथ जुड़े हुए हैं डॉक्टर टंकेश्वर कुमार जो कि वाइस चांसलर हैं MM यूनिवर्सिटी हिसार के, डॉक्टर TN आहूजा, डॉक्टर RK यादव एसोसिएट प्रोफेसर नेफ्रोलॉजी एम्स, और बहुत सारे ऐसे लोग जो हमारे साथ जुड़े हैं एज अ हमारे एडवाइजरी पैनल, डॉक्टर विनोद शर्मा जो सिविल सर्जन थे पहले इसके भिवानी में फतेहाबाद में, वो भी अभी आने वाले हैं, उनका भी आप नाम इसमें देख सकते हैं। सॉरी, लाइटिंग हो सकता है क्या? MEHF बियॉन्ड इंडिया, तो जब मैं लंदन में अपनी पढ़ाई करने गया MSc की, तो ऐसे बहुत सारे डॉक्टर्स मुझे वहाँ पे मिले जो कि मेरे दोस्त बने, और उनको फाउंडेशन के बारे में पता चला, और वो किसी ना किसी माध्यम से हमारे साथ जुड़े हैं। अगर आप देखें ऑस्ट्रेलिया, इजिप्ट, नाइजीरिया, केन्या, ओमान और श्रीलंका, ये जितने भी देश हैं हमारे अगल बगल, और यूरोप के देश भी हैं या ऑस्ट्रेलिया है, उधर से भी हमारे एडवाइजरी पैनल में हमारे साथ बहुत सारे डॉक्टर्स जुड़े हैं। अधिकतर ये जो डॉक्टर हैं ये अपने अपने देश के मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ स्पेशली कम्युनिटी आई केयर विभाग से जुड़े हुए लोग हैं।
और आगे आने वाली जो स्लाइड्स हैं ये उन सब लोगों को सैल्यूट है। इसमें से जितने भी अधिकतर लोग आज इस उसमें बैठे हुए, अगर हम गुड़गांव से स्टार्ट करें तो सोनीपत, पानीपत, करनाल, अम्बाला, फतेहाबाद, सिरसा, भिवानी और फिर गुजरात में सूरत, बानसकंठा, मध्य प्रदेश में इंदौर, उज्जैन, नीमच मध्य प्रदेश में, यहाँ पे सारे जगह हमारे जो टीम मेंबर्स हैं वो काम करते हैं और मुझे पता ही नहीं चलता कि हमारे वहाँ पे इतने बड़े बड़े कैंप होते हैं। MEHF कोलैबोरेशन में डॉक्टर शर्मा आई हॉस्पिटल, जो डॉक्टर शर्मा का आई हॉस्पिटल है फतेहाबाद में, उधर उन्होंने कम्युनिटी केयर विंग बनाया है श्री महाराज जी की प्रेरणा और आशीर्वाद से, जहाँ पे वो मंथन फाउंडेशन के साथ मिलके जो कम्युनिटी आउटरीच कैंप्स हैं उधर के जो पेशेंट रेफर होते हैं वो सर के यहाँ पे देखे जाते हैं। उसके अलावा लास्ट ईयर ही वियान आई एंड रेटिना सेंटर के साथ हमारा फाउंडेशन का एक MOU हुआ है। डॉक्टर नीरज अंडूजा इज ऑन द वे, तो जो पेशेंट हमारे कम्युनिटी आउटरीच कैंप में, क्योंकि हम डायबिटिक रेटिनोपैथी स्क्रीनिंग करते हैं, ग्लूकोमा स्क्रीनिंग करते हैं, तो जो दिया अगर किसी को आया है, स्क्रीन हुआ है, तो ऐसा नहीं है कि हम उसको कैंप से बोल दें कि जी आपको डायबिटिक रेटिनोपैथी है लेकिन आप उसके लिए आप कुछ नहीं कर सकते। तो उनके लिए हमने लाइजनिंग किया, एक चैनल क्रिएट किया जिससे कि वो वियान में जाके हमारे थ्रू जो कि है अपना क्वालिटी इलाज करवा पाए। ओके, आई वेलकम डॉक्टर विनोद शर्मा, एक सिविल सर्जन फतेहाबाद, टू बी सर बी ज्वाइन द फ्रंट रो। अभी आपके कम्युनिटी विंग की चर्चा कर रहा था मैं। जैसा कि अनुजा ने बताया कि वी आर गोइंग थ्रू अ पैंडेमिक सिचुएशन, अनप्रेसिडेंटेड टाइम्स, तो जो कम्युनिटी आउटरीच कैंप है, पहले बहुत इजी था कि 200-300 पेशेंट्स को आप एक ही जगह इकट्ठा करके कैंप कर सकते थे, डीआर स्क्रीनिंग कर सकते थे, ग्लूकोमा के केस डिटेक्शन कर सकते थे, रिफ्रैक्टिव एरर स्क्रीनिंग कर सकते थे, लेकिन अभी वो पॉसिबल नहीं है। उसके लिए मंथन फाउंडेशन ने एक स्टेप अहेड किया है। जो हमारे गुरु हैं मेरे कम्युनिटी फील्ड के डॉक्टर वशिष्ठ, इनका भी एक विजन है कि भारत में विजन सेंटर मॉडल पे बहुत सारी चीज़ें बहुत काम होना चाहिए। अगर हम अपने NPCVI एंड विजुअल इम्पेयरमेंट के गोल को देखें तो 20,000 विजन सेंटर की देश में ज़रूरत है और हैं केवल 4,000। सर तो 4,000 विजन सेंटर हैं। तो विजन सेंटर का क्या मतलब है कि फर्स्ट पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट विद द पेशेंट, प्राइमरी आई केयर। और अगर हम अपनी प्राइमरी आई केयर यानी प्राथमिक नेत्र चिकित्सा को स्ट्रेंथन करेंगे तभी अगर हम अपने जो कैटरैक्ट है, अवॉइडेबल ब्लाइंडनेस है, उससे हम कम ओवर कर सकते हैं। अगर हम सारा फोकस सिर्फ टर्शरी या सेकेंडरी आई केयर सेंटर्स पे करते हैं तो अंधता मुक्त भारत का सपना मुझे नहीं लगता कि बहुत जल्दी पूरा होगा। लेकिन अगर हम प्राथमिक नेत्र चिकित्सा को हर PHC के साथ जोड़े, हर CHC सब सेंटर के साथ इंटरलिंक करें और एक चैनल क्रिएट करें कि वहाँ से लाइजनिंग हो, जो टर्शरी आई केयर सेंटर्स हैं वहाँ पे पेशेंट को रेफरल मैकेनिज्म हो, पेशेंट को जो रेफरल है, ट्रांसपोर्टेशन है, लॉजिस्टिक है, वो स्ट्रीमलाइन हो। जो कि WHO ने भी कहा है कि इंटीग्रेटेड पीपल सेंट्रिक अप्रोच वो तभी संभव है जब हम अपने प्राइमरी हेल्थ केयर को स्ट्रॉन्ग करेंगे। तो मंथन आई इंस्टीट्यूट इसी के लिए एक नया एक स्टेप है। आज का जो फंक्शन है ये मंथन आई इंस्टीट्यूट में ही होने वाला था लेकिन थोड़ा प्रोग्राम एम्पलीफाई हुआ, श्री महाराज जी का आदेश हुआ कि इसको हमें थोड़े जगह बड़ी करना चाहिए क्योंकि कोविड का परिवेश है, कोविड के कंटेक्स्ट में कोई कॉम्प्रोमाइज हेल्थ सेफ्टी से नहीं करना चाहिए। तो ये कुछ ग्लिम्स हैं और मैं आप सभी से अनुरोध करूँगा कि कभी समय निकालकर इस विजन सेंटर में आएँ। इस विजन सेंटर में सब सारी सुविधाएं उपलब्ध हैं और साथ साथ वो चीज़ें हैं जो कि आम उसमें आई केयर में, रिटेल कॉर्पोरेट में नहीं होता, जैसे कि लो विजन सेंटर फॉर इरेगुलर कॉर्नियास। और लो विजन के पेशेंट जो हर जगह उनको मना कर दिया जाता है कि ठीक है बेस्ट करेक्टेड आपको विजन हमने दे दी है, रेटिना की सर्जरी कर दी है, सब कुछ हो गया, लेकिन आगे क्या, जो रेजिडुअल विजन है, तो उसके लिए हमारा ऑक्साइड जो है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का वेंचर, उसके साथ कोलैबोरेशन है और वहाँ पे लो विजन के ट्रायल्स होते हैं। रेगुलर कॉर्नियाज हैं, कॉर्निया टेढ़ी मेढ़ी हो गई है, कॉर्निया में सफ़ेदी आ गई है, तो चश्मे से भी अगर नज़र ठीक नहीं होती तो स्पेशलाइज कॉन्टैक्ट लेंसेज से इसका वहाँ पर इलाज होता है। अब मैं आप सभी लोगों का जो ध्यान है एक इसमें रखूंगा कि इस कोविड पैंडेमिक में हमने बहुत सारे लोगों को खोया,
अपने बहुत सारे लव्ड वंस को खोया, तो हमारे बहुत सारे फ्रंटलाइन डॉक्टर्स थे, फ्रंटलाइन वर्कर्स थे, हमारे बहुत सारे पुलिस वर्कर्स थे, हमारे सोल्जर्स हैं, उन सब की श्रद्धांजलि देने के लिए हम एक मिनट का मौन रखेंगे। और हमने भी अपने एक बहुत प्रिय लव्ड वन श्री प्रकाश जी सिंघल, आप सब, आप लोगों में से यहाँ से कई लोग इनसे मिले होंगे, परिचित होंगे, श्री महाराज जी के बहुत ही डेवोटी अग्रवाल पापड़ लिमिटेड के ओनर इंदौर में श्री प्रकाश जी सिंघल, जो ही लेफ्ट फॉर द हेवनली अबोड ड्यू टू द इन द सेकेंड वेव ऑफ COVID-19 पैंडमिक। इंदौर में कैंप होता था, टेंशन नहीं है, इंदौर में इनकी जेनरोसिटी थी कि अपने कंपाउंड में ही आई कैंप पूरा करवा देते थे, और हमें बाद में पता चलता था कि आई कैंप हो गया, श्री महाराज जी वहाँ होते थे। तो इनको याद करते हुए, सभी फ्रंटलाइन डॉक्टर्स को याद करते हुए हम एक मिनट का मौन रखेंगे और अपने थॉट्स एंड प्रेयर्स उन तक पहुँचाएंगे। मेडिकल दृष्टि से व्यवस्था को देखते थे
तो वो व्यवस्था एक सर्जरी के लिए जो होनी चाहिए, कोई लोग स्कूल में लगा लेते, कई धर्मशाला में लगा लेते, जिस ढंग से ओटी की व्यवस्था होनी चाहिए थी नहीं हो पाती थी। रनिंग ऑपरेशन थिएटर बहुत कम थे उस समय में, गवर्नमेंट की तरफ से सर्जरी कैंप में बंद कर दी गई, ओपीडी करवा के हम लोग बाद में सिविल हॉस्पिटल में या कहीं रनिंग ओटी हो तो वहाँ करते रहे। लेकिन धीरे धीरे जब और आगे आए हमारे चिकित्सक, केवल चिकित्सा की दृष्टि से नहीं शोध की दृष्टि से, तब हम याद करते हैं आज निरामय हमारे आहूजा जी, जयेंद्र जी आहूजा, डॉक्टर सुमित गरोवर, इन लोगों ने ये अनुभव किया कि हम लोगों को कम्युनिटी के अंदर घुसना होगा। बहुत ऐसे रोग हैं, मरीज को बाद में लक्षण सामने आते हैं, पता नहीं वो डॉक्टर तक पहुंच भी पाएगा या नहीं पहुंच पाएगा, लेकिन जब तक विजन इतनी खराब हो जाती थी कि हाथ उठा देना पड़ता था कि हमारे बस की बात नहीं है, एक ही उपाय बचा था कि डॉक्टर कम्युनिटी के अंदर एंटर करे तो हम लोग ये जितने भी आंखों की प्रॉब्लम्स हैं प्रिवेंट करें और इसको प्रमोट करें, हेल्दी विजन तक हम लोग आगे बढ़ें। तो हमारे बहुत चिकित्सक ऐसे आगे आए और एक अलग से, हमें तो नहीं मालूम इतना, लेकिन कॉलेज के अंदर भी एक कम्युनिटी विजन के बेस पे विंग बन गए कि ये बहुत जरूरी है। मरीज डॉक्टर तक पहुंच नहीं पाता, डॉक्टर के पास इतना समय होता नहीं, प्रिवेंशन ऑफ ब्लाइंडनेस गवर्नमेंट की तरफ से एक सूत्र भी आ गया सुरक्षा के लिए, लेकिन इम्प्लीमेंट कैसे कर पाएंगे। इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए ये एनजीओज हमारे सामने आई, हमारे वशिष्ठ जी के माध्यम से भी चल रही हैं, हमारे डॉक्टर आहूजा जी इनके परिवार की ओर से, इनकी पूरी टीम की ओर से, ऐसे हम लोग प्रेरित होके एक विधिवत नाम दिया। इससे पहले हमारे गुरुदेव श्री महाराज जी का मानना था कि हमें तो कुल मिला के करना है वो कैसे भी हो, लेकिन बाद में स्थिति दूसरी बनती गई, रिपोर्ट चाहिए, कोई और ऊपर नीचे की बात हो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, तो एक विधिवत इस मंथन आई हेल्थ केयर फाउंडेशन का शुभारंभ हुआ। लेकिन इसमें जहाँ और सब कुछ हम लोग कर रहे हैं सारे चिकित्सकों के सहयोग से, लेकिन विशेष रूप से हमें थोड़ा सा लाभ ये मिल जाता है, नाम भले ही हमारा हो जाए लेकिन हमारे को जो लाभ मिलता है वो तो सोसाइटी के बेस पे मिलता है कि जहाँ भी हमारा सत्संग प्रारंभ हुआ, 5-6 दिन का सत्संग हुआ, 300-400 लोग आम रूटीन में देखें तो आ भी जाते हैं, लगभग यूथ को तो कम फुर्सत है, आते भी 50 से ऊपर वाले हैं, और लगभग जो आँखों से संबंधित रोग हैं, चाहे कैटरेक्ट है, चाहे ग्लूकोमा है, या और आजकल जैसे शुगर ज़्यादा फैल रही है, स्वाभाविक ही ऐसा गणित बनता गया कि दो दिन अगर हम ऐसे अनाउंस कर दें तो आने वाले शनिवार इतवार में ओपीडी अपने आप ही हो जाती। उसमें अब हमारे को सोचना नहीं पड़ता था कि टेंट लगाएं कि ना लगाएं, कहाँ बिठाएं, बैठने की जगह भी पहले बन जाती थी, कार्ड भी छपते ही हैं हर कार्यक्रम के। हमें लगा कि ये सारा काम जब सहज में हो रहा है, श्री महाराज जी का ये मानना रहा कि जो सेवा का लाभ ले रहे हैं उनका प्रारब्ध है, और जो इसमें सेवा सहयोग कर रहे हैं उनके भीतर में भगवान प्रेरणा कर रहे हैं, हम लोग तो मुफ्त में बीच में फायदा उठा रहे हैं कि लोगों को लगता है महाराज जी ने ऐसे किया, महाराज जी ने ऐसे किया ना, बोले जो लाभ ले रहे हैं
ये उनकी प्रारब्ध उनको प्रेरित करती है जो आगे आके सेवा में अग्रसर होते हैं। भगवान की कृपा उनके भीतर में प्रेरणा के रूप में आती है। सो इस ढंग से ये चलते चलते आज इस रूप में आया। भगवान के चरणों में हम लोग प्रार्थना करें, भगवान सबको स्वस्थ रखे। लेकिन ये सब बातें हम अपनी तरफ से भावना करते हुए भी जिस ढंग से लापरवाही चलती है, हम तो कोरोना बेस में भी देखते हैं। अब तो एक बच्चे को पता चल गया है कोरोना क्या है, कैसे इससे बचा जाए। मुनादी भी हो रही हैं, चलान भी कटते हैं, इसके बावजूद भी ये देखा जाता है कि लोग लापरवाह। इसका सीधा सा मतलब अवेयरनेस की जरूरत है। ये जो आज का कार्यक्रम है लगता है फाउंडेशन डे है, ये मंथना हेल्थ केयर के रूप में, लेकिन हमें तो लगता है ये भी एक अवेयरनेस के रूप में। जितने चिकित्सक आए हैं, आम पब्लिक को अभी नहीं बुलाया केवल कोविड को ध्यान में रखते हुए, लेकिन इनके जो भी उद्घोष होंगे, जो इनकी राय होंगी, वो सोशल मीडिया के माध्यम से और बहुत माध्यम हैं उन तक पहुंचाई जाएगी। कि अगर डॉक्टर इतना आगे आ रहे हैं, कम्युनिटी में एंटर कर रहे हैं अवेयरनेस के रूप में, तो क्यों नहीं सामने वाला भी उसी प्रकार से सहयोग करता। एक बार, दो बार, दस बार, धीरे धीरे सब जागृति आएगी, तो कम से कम 30-40% तो हम लोग उन रोगों से बचेंगे जो हमारी लापरवाही से हम लोगों की आंखों के अंदर में एक समस्या बनी हुई है। कारण से भी होता है, एक वृद्धावस्था है, 60-70 साल के अंदर लोहे के गार्डन से बने हुए फ्लाईओवर भी ढीले पड़ जाते हैं। ये हल्का सा कैटरेक्ट तो क्यों नहीं ढीला पड़ेगा 70-80 में, उसको हम मुद्दा न बना के चलें। हमने इन कैंपों में देखा है, जैसे 7 दिन का जब सर्जरी कैंप होता था तो बुजुर्ग माताएं पूछने आती थी अपने फ्रेंड्स को जो उनके बुजुर्ग और होते थे। उसके बाद हमने मिलना भी बंद करवा दिया था। वो उनको आके ऐसे बोलते थे, कोई बात नहीं, कर्मों के भोग हैं, भोगने पड़ते हैं, हौसला रखो। तो श्री महाराज जी कहते कि 70 साल में अगर लोहे के गार्डन के फ्लाईओवर गिर जाते हैं, ये 70 साल में मोती पक गया तो कौन से कर्म के भोगने वाली बातें आ गई, इनको तो बड़े सहज में लेना चाहिए। हाँ, 50 से पहले, 40 से पहले इंजरी है, कोई और डेफिशिएंसी है, और बहुत सारे कारण बन जाते हैं, हमारी लापरवाही है, तो कम से कम उसको तो हम बचा लें। बहुत कम रहा उस समय में ये वातावरण जो पिछले 15 वर्ष में हमने देखा। इसलिए इस आज के आयोजन का भी उद्देश्य यही है कि जितने वरिष्ठ चिकित्सक यहाँ पर आए हैं, उनके जो भी विचार हैं, उनके जो अनुभव हैं, वो आम समाज तक पहुँचे, आम लोगों तक पहुँचे। कोविड के कारण उनका आना मुश्किल है, हम लोगों का जाना मुश्किल है, तो कम से कम इस ढंग से अगर घर बैठे बैठे में कंपनियों के काम हो सकते हैं, वर्क फ्रॉम होम या ऑनलाइन एजुकेशन, तो ये भी हो सकता है ऑनलाइन हम लोग अवेयरनेस करें। इसको उस रूप में भी हम लोग ले रहे हैं। इसी भाव से हम भगवान के चरणों में प्रार्थना करेंगे कि जो भी चिकित्सक यहाँ पर आए हैं इस समय में, अपने अपने अनुभवों को साझा करें, अपने अपने जितने भी उन्होंने कॉम्प्लिकेटेड केस लिए हैं वो एक दूसरे को साझा करके समाज तक पहुँचे उनके ये अनुभव, और लोग इन अनुभवों का लाभ लें, भारी भरकम खर्चों से भी बचें और जो कष्ट हैं उससे भी बचें और सहज में जीवन यापन करें। ऐसी मंगलमय भावना के साथ भगवान के चरणों में प्रार्थना करते हुए हम अपनी वाणी को विश्राम देंगे। सच्चिदानंद भगवान की। बेसिकली फेलिसिटेशन तो आप सभी लोगों का है, क्योंकि अगर आप यहाँ आए हैं बाई वर्च्यू ऑफ द फैक्ट ऑफ योर प्रेजेंस हियर, ये दर्शाता है कि आप सब लोग जो है मंथना हेल्थ केयर फाउंडेशन के कोर टीम और कोर मेंबर्स में से हैं। तो लेकिन वो जैसे हमेशा महाराज जी एक एग्जाम्पल देते हैं, वो कहते हैं कि गाड़ी है, गाड़ी को दिल्ली से मुंबई जाना है, तो पूरी की पूरी ट्रेन जाती है,
लेकिन उस ट्रेन के आगे इंजन होता है। तो कुछ कुछ ऐसे हमारे बीच में बड़े बड़े हमारे एल्डर्स हैं जो हमारी गाड़ी का इंजन है, उनको हम फेलिसिटेट करेंगे। अगर वो आगे बढ़ेंगे तो हम उनके पीछे पीछे सभी एक ही मंजिल तक पहुंचेंगे। तो मैं शुरुआत करूंगा डॉक्टर टीएन आहूजा सर से, प्लीज़ वो मंच पे आएँ और मैं अनुरोध करूंगा हमारे मेरे पिताजी श्री बोधराज जो फाउंडर डायरेक्टर हैं फाउंडेशन के, श्री महाराज जी से अनुरोध करूंगा कि वो सर का आशीर्वाद प्रदान करें और फिर वो दो शब्द कहें और ऐसा सभी को करना। Excuse me, please. Guruji, please. आए और सब प्लीज एक बार सर एक बार साथ में, हाँ जी यस प्लीज लुक एयर हाँ जी यस प्लीज लुक एयर सामने देखिए एक बार सर सामने देखेंगे यस थैंक यू प्लीज लुक एयर Short and sweet message from sir. Gagar mein saagar. Gagar mein saagar. Thank you. Now I request Dr. Praveen Vashish sir to please come on this dais and. इधर हो गया. रजिस्ट्रेशन हमें बताएं कि क्योंकि हमारे जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के प्रोजेक्ट चलते हैं प्राइमरी आई हेल्थ केयर सेकेंडरी टर्शियरी आई हेल्थ केयर उसमें सब में प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर डॉक्टर वशिष्ठ होते हैं और अगर हमारे हेल्थ मिनिस्टर को आई केयर से संबंधित कुछ भी सलाह इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे देना होता है तो वो सर के ही थ्रू जाता है। एंड आई एम सो हैप्पी टू शेयर विद ऑल ऑफ यू कि सुमित ने
वहाँ पर तकरीबन 87% नंबर लेके फर्स्ट पोजीशन आए, हमारे भी काफ़ी अच्छे नंबर आए थे, हम भी खुश होते थे, पर इसने हम सबका रिकॉर्ड तोड़ दिया। और पिछले करीब 25 साल से कोर्स चल रहा है, 25 साल से कोर्स में सबसे ज़्यादा नंबर सुमित के आए, खुशी है, चमत्कार है। और एक मैं सब लोगों को बताता हूँ, जितने भी मेरे को एम्स में डॉक्टर मिलते हैं कि हाँ जी ये मेरा स्टूडेंट भी रहा है और मेरे साथ अब मिलकर काम कर रहा है, लंदन में इतना अच्छा काम किया है, और आने वाले टाइम में मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि सुमित हमारे साथ मिलकर एक PhD कोर्स भी करें। तो एक तो ये चीज़ है कि आपके पास सुमित जैसी ताकत है इस क्षेत्र में काम करने के लिए, और दूसरी सबसे बड़ी, उससे भी बड़ी बात है कि महाराज जी का आशीर्वाद। अगर मैं ये देखूँ कि भारत में जितने भी सबसे बड़े हॉस्पिटल हैं आई केयर में, चाहे अरविंद आई केयर सिस्टम है, चाहे शंकर नेत्रालय है, चाहे चित्रकूट वाला हॉस्पिटल है, सबके पीछे एक विश्वास, एक आस्था है, जैसे हमारे महाराज हैं उस तरह के गुरु उनके रहे, लोगों में बड़ी आस्था होती है इस चीज़ की, और वो सबसे आगे निकलने की शक्ति रखते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि मंथन आई हेल्थ फाउंडेशन भी उसी डायरेक्शन में जाएगा और सबसे आगे निकलेगा अपने देश। जहाँ तक महाराज जी ने सफ़र शुरू किया था 1973-74 के आसपास, तभी भारत सरकार का नेशनल प्रोग्राम फॉर कंट्रोल ऑफ ब्लाइंडनेस NPCB वाज स्टार्टेड 1976, और एम्स में भी लगभग उसी टाइम में 1978 से ये आउटरीच सर्जिकल कैंप शुरू किए 1978 से। विज़न बड़ा क्लियर था कि मोतियाबिंद हमारे देश में अंधेपन का सबसे मुख्य कारण है, और इलाज आसान है, इलाज पे मुश्किल नहीं, आदमी पूरी तरह से अंधा होता है और ऑपरेशन के बाद बिल्कुल साफ देख सकता है, एकदम नॉर्मल ज़िंदगी जी सकता है। तो अभी हमने जो सर्वे किया है भारत सरकार की तरफ से 2015 से 2019 तक, हम सोचते शायद मोतियाबिंद अब कम हो गया होगा, परंतु अभी भी बताते हुए ये दुख होता है कि आज की तारीख में भी सफ़ेद मोतियाबिंद हमारे देश में अंधेपन का सबसे मुख्य कारण, तकरीबन 66% अंधापन सिर्फ मोतियाबिंद से, सफ़ेद मोतियाबिंद से। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, हमने भारत सरकार को आंकड़े दिए हैं कि लगभग 1 करोड़ ऑपरेशन हर साल होने चाहिए सफ़ेद मोतियाबिंद के, 1 करोड़ ऑपरेशन। और आप सोच सकते हैं कि हम लोगों का कितना योगदान है यहाँ, तकरीबन 1 लाख पॉपुलेशन में हर साल 500 ऑपरेशन कम से कम होने चाहिए, 500 से 800 तक के बीच ये रेंज है। क्या हम इतने ऑपरेशन गुड़गांव में या इस शहर में करा पा रहे हैं कि नहीं करा पा रहे, ये हम सबको सोचना है, जितने भी यहाँ पे आई केयर फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं। और जो दूसरी सबसे मुख्य कारण है जिसमें अंधापन के अलावा लो विजन, अल्प दृष्टि का मुख्य कारण है, वो है चश्मे की जरूरत, रिफ्रैक्टिव एरर। मतलब अभी WHO ने, इनफैक्ट यूनाइटेड नेशन ने एक एडॉप्ट किया है विज़न कि पूरे वर्ल्ड में यूनिवर्सल आई हेल्थ अचीवमेंट करना है 2030 तक, और उसमें सिर्फ ये दो बीमारियां कैटरेक्ट एंड रिफ्रैक्टिव एरर, इसका विज़न रखा है। और हमारे आंकड़े कहते हैं कि भारत में अभी तक जो मोतियाबिंद है, अगर परसेंटेज के हिसाब से बताएँ तो उसका अचीवमेंट अभी 31%, मतलब 69% रहता है ऑपरेशन के हिसाब से, ऐसे रिफ्रैक्टिव एरर सिर्फ 25% है, 75% रहता है। तो आप सोच सकते हैं कि हम यूनिवर्सल आई हेल्थ के हिसाब से कितना पीछे हैं और हमें कितनी मेहनत करनी है। पर मैं पूरी उम्मीद करता हूँ जो मंथन आई हेल्थ फाउंडेशन है, इस तरह की फाउंडेशन आगे बढ़ के आगे काम करेगी, तो हम उस टारगेट को भी 2030 तक अचीव करेंगे जो कि ग्लोबल विजन है। मैं ये बताना चाहूँगा, सुमित ने ही बताया था कि हमारा जो टारगेट है, थोड़ा सा कैंप अप्रोच से साइड में हट रहे हैं हम लोग, कैंप में पेशेंट को हम एक बार देखते हैं और उसके बाद पता नहीं चलता पेशेंट का क्या हुआ, अगले साल कैंप करेंगे तो एक साल तक कोई उम्मीद नहीं है, पता नहीं कब मिल पाएंगे पेशेंट को ऑपरेशन भी हुआ है कि नहीं हुआ, ऑपरेशन होने के बाद उसका विज़न कितना आया, नज़र कितनी आई है, उसका भी कुछ नहीं पता होता। तो हम ये कोशिश कर रहे हैं कि परमानेंट फिक्स फैसिलिटी सेंटर बने, विच आर नोन एज विज़न सेंटर्स। तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ, अभी आहूजा सर ने भी एक विज़न सेंटर का इनोवेशन किया था पटौदी में, इस तरह के विज़न सेंटर जितना भी हम लोग बना सके उतना बनाने की कोशिश करें। RP सेंटर ने खुद हम तर्शी लेवल पे बैठे हुए हैं, फिर भी हमने दिल्ली और NCR में 28 विज़न शुरू कर दिया, 28 विज़न सेंटर शुरू किए,
सो दैट फिक्स फैसिलिटी सेंटर है, हर हफ्ते कम से कम वहाँ पे ऑप्टोमेट्रिस्ट या डॉक्टर जा रहे हैं और लोगों को पता है कि हाँ जी अगर मेरे को सुविधा लेनी है, प्राइमरी हेल्थ केयर फैसिलिटी अरेंज होनी है तो मेरे को यहाँ पर जाकर मिल जाए। तो ये एक रीज़न हमें सोचना है और साथ में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अगर विज़न सेंटर आपने शुरू किया है तो सस्ते से सस्ते रेट में चश्मे जरूर मिल गए, इसकी भी आप सब लोगों को कोशिश करनी चाहिए। ये दो चीज़ें हैं मैं चाहता हूँ एज अ कम्युनिटी आई हेल्थ फैकल्टी प्रोफेसर इन एम्स कि इस तरह की जो जो ज़रूरत है वो कम से कम जो लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं सब लोगों को जरूर। आई थिंक मैं काफ़ी ज़्यादा बोल गया हूँ और लास्ट में ये जरूर बोलना चाहूँ कि हम लोग आपस में मिलकर क्या कर सकते हैं इस तरह के काम को करने के लिए। दो तीन चीज़ें सब लोग सबके दिमाग में अंदर करना है तो शायद पैसा लगा रहे हैं, पैसा ही सब कुछ नहीं होता। एक ऐसी भावना जो सुमित में है कि हाँ जी मेरे को लोगों की सेवा करनी है, लोगों के लिए काम करके दिखाना है, वैसी भावना जागृत करना। मैं सबसे ज़्यादा जो खुशी होती है महाराज जी को देख के, उन्होंने अपना 10 मिनट का जो बोले वो उन्होंने पूरा निचोड़ बताया पूरे प्रोग्राम का कि हाँ जी लोग ये सोचते हैं कि ये तो भगवान की देन है। सच्ची में ऐसे विचार था, हमने पूरे देश में घूमों में तो कहते हैं तो भाई हमारे इसमें कर्मों में लिखा हुआ था कि तो भगवान ने ऐसा किया हमें ऑपरेशन कराने की जरूरत नहीं। और ये समझना चाहिए कि नहीं, जैसे उन्होंने बताया 70 साल में तो पुल गिर जाते हैं, ये वर्ड अब यूज़ किया तो मुस्कुराती है, पुल गिर जाते हैं तो आदमी को मोतियाबिंद को नहीं हो सकता। तो इसका इलाज इतना आसान है आजकल में, 5 मिनट लगते हैं ऑपरेशन करने में, सिर्फ 5 मिनट और आदमी बिल्कुल ठीक नज़र आएगा उसमें। तो ये जो मैसेज है, ये जो इन्फॉर्मेशन है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मिले। लोग ये ना वेट करें कि हाँ जी मेरे पास टीम आएगी, जब टीम आएगी उसके बाद मैं ऑपरेशन के लिए जाऊँगा, नहीं, ये जागरूकता होनी चाहिए कि मेरे को खुद हॉस्पिटल जाना है और वहाँ पे अपना इलाज कराना। लंदन में हम रहे हैं, वहाँ पे 6/12 कट ऑफ है ऑपरेशन कराने का, एक रीज़न का क्राइटेरिया है, और 2 साल की वेटिंग लिस्ट वहाँ पर है, थोड़ी सी पॉपुलेशन में 2 साल की वेटिंग लिस्ट। और हमारे देश में एम्स ऐसी जगह में जहाँ पे हम बिल्कुल फ्री में ऑपरेशन कराते हैं, गर्मियों में बिस्तर खाली रह जाते हैं क्योंकि लोग नहीं पहुँचते। लोग ये सोचते हैं कि हमारे पास कोई आएगा, वो कैंप करेगा, उसके बाद हमको लेके जाए। ये थिंकिंग, ये सोच ये ख़त्म करें कि आप अपने आप हॉस्पिटल जाइए, फैसिलिटीज़ हैं, आशा वर्कर या हमारे विजन सेंटर के थ्रू वहाँ पर रेफर करें और लोग अपने आप पहुँचें, तभी जाके हम ये जो टारगेट है तकरीबन 1 करोड़ ऑपरेशन हर साल में तभी अचीव करें। अंत में मैं मंथन लाइफ केयर फाउंडेशन को धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने मुझे यहाँ पर बुलाया और मुझे फैसिलिटेट किया। थैंक यू। Thank you so much, sir, for your kind words and blessings. Now I request Dr. Sure. Hitendra Ahuja, again medical director from AEDI Gurgaon, to please come and get blessings from Shri. State and festivate the guest. Please look at it, sir. Sharma और Dr. Radhika Tandon, तो ये cornea blindness भी हमारे देश में बहुत बड़ा महत्वपूर्ण कारण है अंधता का, तो सर उसमें अपना पूरा योगदान कर रहे हैं। थैंक यू। गुरु जी और डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट, आई थिंक प्रिवेंटेबल ब्लाइंडनेस और कम्युनिटी आई केयर के बारे में डॉक्टर वशिष्ठ ने और गुरु जी ने काफ़ी डिटेल में डॉक्टर सुमित ग्रोवर ने बता दिया है। जैसा कि डॉक्टर सुमित ग्रोवर ने अभी बताया कि आई एम ए कॉर्नियल सर्जन और हम एक आई बैंक भी कुछ समय से यहाँ पर चला रहे हैं पिछले 14 साल से, तो मैं आप लोगों का थोड़ा सा ध्यान नेत्रदान के ऊपर डालना चाहूँगा और आपके थ्रू मैसेज पहुँचाना चाहूँगा सोसाइटी में कि नेत्रदान जो है कितना इम्पॉर्टेंट है और कितना इजी है। हमारे देश में लगभग 20 लाख लोग ऐसे हैं जो कि कॉर्नियल ब्लाइंड हैं और उसमें से 20% जो है बच्चे हैं, और जो हमारे देश में जो नेत्रदान होता है वो केवल 40 से 50 हज़ार होता है, उसमें से यूजेबल कॉर्निया भी कम होती है, तो अराउंड 25 से 30 हज़ार के करीब कॉर्नियल ट्रांसप्लांट हो जाता है सिर्फ।
तो आप इस दृष्टि से अंदाजा लगाइए कि कितनी बड़ी वेटिंग लिस्ट है और इसमें और एड ऑन होता जा रहा है साथ, तो लगभग 100 साल से भी अधिक लग जाएगा इस तरीके से हम देखें तो हमारे को अगर ये कॉर्नियल ब्लाइंडनेस को खत्म करना है। जबकि इसको दूर करने के लिए हम देखें तो बहुत ही एक सिंपल सा काम करना है, वो हम सबको प्रण लेना है कि हम मृत्यु उपरांत जो है नेत्रदान करेंगे, जो कि गुरुजी भी अपने जो इनके डिस्कोर्सेज होते हैं उसमें बताते रहे हैं। और हमेशा जब भी गुरुजी आते हैं गुड़गांव में तो इनकी कृपा रही कि हमारे को बुलाते हैं और जो भी सुनने वाले लोग होते हैं जो अतिथि होते हैं उनको भी हम नेत्रदान के बारे में अवेयर करते हैं। तो नेत्रदान एक बहुत ही सिंपल सी क्रिया है और मृत्यु उपरांत ही नेत्रदान किया जा सकता है, और मृत्यु के बाद 6 से 8 घंटे के अंदर नेत्रदान कर लेना चाहिए। और अगर आप गुड़गांव की बात करेंगे तो 1919 हेल्पलाइन नंबर है, और जो ये अगर नंबर मिलाएंगे तो सीधा हमारे आई बैंक में जो निरामयक द्वारा संचालित आई बैंक है यहाँ पे ये बैल आएगी और 24/7 यहाँ से सर्विसेज अवेलेबल हैं। टेक्नीशियन जाएगा और जो है कॉर्निया को रिट्रीव करेगा, उस हिसाब से हमारे पास वेटिंग लिस्ट हमेशा रेडी रहती है। और वेटिंग लिस्ट के हिसाब से जिस भी व्यक्ति को ये कॉर्निया प्रतिरोपित करना है उसको बुलाया जाएगा और कॉर्निया ट्रांसप्लांट किया जाएगा। और इसमें अमीर गरीब किसी भी रिलीजन को नहीं देखा जाता है और वेटिंग लिस्ट के हिसाब से बिल्कुल स्ट्रिक्टली चला जाता है। और ज़्यादा ना कहते हुए मैं ये कहूँगा कि महाराज जी की कृपा, डॉक्टर सुमित ग्रोवर जैसे मंथन का साथ और डॉक्टर वशिष्ठ का मार्गदर्शन, ये तीनों चीज़ें अगर साथ चलेंगी तो हम इस कम्युनिटी आई को काफ़ी आगे चलेंगे। थैंक यू सर। नाउ आई रिक्वेस्ट डॉक्टर विनोद कुमार शर्मा जी फ्रॉम फतेहाबाद। सर की पीपीटी में दिखा के यहाँ पे जो आई सेंटर है शर्मा आई एंड लेसिक सेंटर, वहाँ पे हमारा कम्युनिटी आई केयर विंग है। इट्स लाइक अ विजन सेंटर फॉर फतेहाबाद रीजन, अ विजन सेंटर इनसाइड एंड ट्रेजरी। आई रिक्वेस्ट श्री रामकिशन जी गांधी वो स्टेज पे आए और सर को टेस्टेड करें। एक बार इससे मास्क प्लीज ले सर, प्लीज लुक हियर। सर वंस मोर प्लीज लुक हियर सर, सामने एक बार ये एक बार जो यस गुरुजी देखा है। सफेद मोतिया
काला मोतिया, इन दो के बारे में हम सबसे ज़्यादा अवेयरनेस फैलाते हैं। और इसका एक बहुत बड़ा कारण जो मैंने देखा है लोगों में कि लोग बगैर डॉक्टर की पूछताछ के किसी भी केमिस्ट के पास जाकर दवाई लेते हैं, और आमतौर से वो केमिस्ट भी खुद केमिस्ट ना होकर किसी के लाइसेंस पर काम करने वाले होते हैं। और स्टीरॉयड्स का इतना खुला यूज़ होता है, इतना फ्रीक्वेंटली यूज़ किए जाते हैं स्टीरॉयड्स कि कितने ही मरीज हैं, यंग पेशेंट्स, बहुत छोटे छोटे बच्चे भी मैंने देखे हैं जिनके सफ़ेद मोतिया भी, काला मोतिया भी। आप सब यहाँ आए हैं, आपसे से मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा कि इस चीज़ को भी थोड़ा सा कम्युनिटी के अंदर और ले जाएं। हम मंथन की तरफ से ये कार्य कर रहे हैं और आप सबका साथ हो तो हम इसमें सफल जरूर होंगे, जैसा कि डॉक्टर वशिष्ठ ने बताया। लैक्यूनास क्या हैं, कमियां क्या हैं, सब हैं, लेकिन अगर एक साथ मिलकर हम चलेंगे तो मंथन हेल्थ केयर जो फाउंडेशन है ये ज़रूर आगे बढ़ेगा, और लोगों की जितनी हम सेवा अब कर रहे हैं इससे कई गुना। मैं ये भी चाहूँगा कि मंथन आई केयर जो हेल्थ फाउंडेशन है सिर्फ कम्युनिटी अवेयरनेस के तक सीमित ना रहकर कैंप्स की तरफ भी जाए, सर्जरी कैंप्स की तरफ। जैसे मैं अपने सेंटर पर तैयार हूँ, मैंने गुरुजी से भी कहा था, मैं गुरुजी अगर हम कैंप्स भी लगाना शुरू करें, सर्जिकल कैंप्स, ठीक है सरकार ने काफ़ी स्ट्रिक्टनेस कर दी है, रनिंग थिएटर्स कर दिए और पर डे सर्जरीज फिक्स कर दी, लेकिन इसके बावजूद अगर अवेयरनेस के साथ साथ हम सर्जिकल कैंप्स की तरफ जाएं, बहुत गरीब हैं लोग, मैं बता नहीं सकता। मैंने 20 साल सिविल हॉस्पिटल फतेहाबाद में काम किया है, रतिया में दो कैंप मैं लगाता था, हर साल सर्जिकल कैंप्स लगते थे, हर कैंप में 200+ सर्जरीज होती थी। मैंने मेरे ख्याल में सिविल हॉस्पिटल में रहकर 50,000 से ज़्यादा सर्जरीज कर दी फ्री ऑफ कॉस्ट, और मैं हैरान हूँ कि सर्जरीज ख़त्म ही नहीं होती। आप कैंप ख़त्म करके निकलते हैं, मरीज़ फिर भी वहाँ आते हैं कि जी हम तो रह गए, अगले कैंप तक इंतज़ार करना पड़ता है। जैसा कि डॉक्टर वशिष्ठ ने कहा, हमारा बैकलॉग बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा बैकलॉग है। उसका एक बहुत बड़ा कारण ये भी है कि गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर जो मैंने देखा गवर्नमेंट सेक्टर में रहकर, डेडिकेशन बहुत कम है। डेडिकेशन के साथ साथ सर्जन भी आपको गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर, हरियाणा का मुझे पता है, बाकी नहीं पता, हरियाणा के अंदर गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर बहुत कम सर्जन्स हैं जो सर्जरीज करते हैं, और अगर सर्जरी करते हैं तो उनमें वो डेडिकेशन नहीं है कि भाई मुझे काम करना है। मुझे पता है गवर्नमेंट सेक्टर में रहकर भी 18 से 20 घंटे में काम करता था, 18 to 20 आवर्स एट अ स्ट्रेच, और आपको हैरानी होगी कि उसमें मुझे कैजुअलिटी ड्यूटीज़ भी करनी पड़ती थी और पोस्टमार्टम ड्यूटीज़ भी करती थी। ये ड्यूटीज़ तो मुझे करनी ही करनी थी, सरकार कहती थी कि आप आँख बनाए या ना बनाए, कैजुअलिटी और पोस्टमार्टम ड्यूटीज़ तो ज़रूर करें। मैं डॉक्टर वशिष्ठ से रिक्वेस्ट करूँगा, सरकार को थोड़ी सी आप ये सलाह दें कि आई सर्जन है उस बेचारे को पोस्टमार्टम का क्या पता, वो आएगा तो पोस्टमार्टम कर सकता है, शरीर का नहीं, लेकिन हमने वो काम नहीं किया। नाइट ड्यूटी करते थे कैजुअलिटी, सुबह के पोस्टमार्टम करते थे, उसके बाद मरीज देखते थे, उसके बाद ऑपरेट करते थे। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इस 20 साल में 18 to 20 आवर्स जो काम किया है, और इसकी एक बहुत बड़ी जो फोर्स है वो गुरुदेव हैं, इनका आशीर्वाद सदा मुझ पर बना रहा, इन्होंने ही मुझे एसोशिएट किया मंथन से,
आज इस मंच से मैं गुरुजी से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि जो सर्जिकल कैंप से पहले लगाते थे उनको दोबारा से शुरू करें। थैंक यू सर फॉर योर वर्ड्स। आई रिक्वेस्ट डॉक्टर नीरज संदूजा सर, डायरेक्टर व्यान आई एंड रेटना सेंटर। आवर एसोसिएशन विद डॉक्टर संदूजा हैज बीन वेरी फ्रूटफुल, कि हमारे जितने भी रेटिना के जो पेशेंट कैंप से निकलते हैं। और आई रिक्वेस्ट मिस्टर बंटी पहुजा जी टू कम ऑन द स्टेज एंड फेलिसिटेट। हाँ यस सामने देखिए।
विजय जी आप ही आ जाइए और वो आए। स्वामी जी हाँ जी सर सामने देखिए सर सर साथ में आइए सर साथ में यस प्लीज लुक हियर Dr. Vishambar Arora from Bhiwani to please join the stage and felicitate Mr. Amit from Arogya Vision Foundation. Sir, ek baar saath mein. Yes. Ek second, sir, saath mein, sir, please. And I request Amitji to please say a few words about their पहले महाराज जी के चरणों में मेरा शशत नमन। मैं आभारी हूँ मिस्टर सचिन जी का, डॉक्टर सुमित करोबर, डॉक्टर टी एन अहूजा, डॉक्टर अजेंद्र अहूजा और यहाँ पर आए हुए सभी गणमान्य व्यक्ति, आपको मेरा नमस्कार। अगर हम अपनी आरोग्य विजन फाउंडेशन के बारे में मैं अगर कुछ बताना चाहता हूँ तो सबसे पहले मैं ये बताऊँगा कि पिछले 18 साल से मैं आई केयर प्रोग्राम के साथ एसोसिएटेड हूँ और कम्युनिटी में जाकर प्राइमरी आई केयर लेवल तक हम सर्विस पहुँचाने की कोशिश करते हैं। महाराज जी हमारी जर्नी में ये देखा हमने कि हम रेफरल मैकेनिज्म बहुत अच्छे से कर पा रहे हैं, हम लोगों की सर्जरी करा पा रहे हैं, जिनको ग्लूकोमा निकल रहा है, डायबिटिक रेटिनोपैथी मिल रही है, उनका इलाज रेफरल करके हम अच्छे से करा पा रहे हैं। पर जब हमने ये देखा कि हमारी अगर ओपीडी में 100 मरीज आ रहे हैं तो उनमें से 50 से ज़्यादा मरीजों को चश्मे की ज़रूरत होती थी और एक छोटा सा चश्मा अगर पहन कर वो देखें तो उनकी नज़र में बहुत इजाफा होता था, उनको अच्छा नज़र आता था। पर हमारे साथ ये होता था कि हम चश्मे का नंबर दे पाते थे, चश्मा नहीं दे पाते थे, हमारे पास फंडिंग नहीं होती थी या लोग बना नहीं पाते थे, तो लोगों को चश्मे का नंबर दिया, ऑप्टोमेट्री से बहुत मेहनत करके उनकी नज़र को अच्छा किया, लोग करते क्या थे चश्मे का नंबर ले गए, चश्मा नहीं बन पाया और उनको फिर उसी हालत में थे जैसे जिस हालत में हम उनको देखा था। तो हमारी आरोग्य विजन फाउंडेशन ने भी एक इनिशिएटिव लिया कि हम लोगों तक कम रेट पर बहुत रियायती दरों पर चश्मा दे सकें ताकि वो अपनी अंधता को दूर कर सकते। तो डॉक्टर प्रवीण विशिष्ट के आशीर्वाद से, उनकी गाइडेंस से हमने आरोग्य विजन फाउंडेशन का शुभारंभ किया नवंबर 2020 में और मेरे को बताते हुए खुशी हो रही है कि हमने बहुत सारे लोगों को इस 6 महीने के अंदर, कोरोना काल था फिर भी हमने कैंप लगाकर लोगों को चश्मे वितरित किए हैं बहुत सस्ते दरों पर और किसी को तो फ्री में भी दिए हैं जहाँ तक हमारी समर्थता है। इसके अलावा मैं कुछ दो चीज़ें और बताना चाहूँगा महाराज जी, गुड़गांव जिले में, गुड़गांव में नहीं पूरे 200 डिस्ट्रिक्ट में सर के गाइडेंस में, सर प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर डॉक्टर वशिष्ठ, हम ट्रकोमाइटिस ट्रैगेसी सर्वे कर रहे हैं। हमें WHO को प्रूफ करना है कि हमारे देश में ट्रकोमाइटिस ट्रैगेसी एक पड़वाल बीमारी होती है जो आज से 2 साल पहले होती थी और आज भी WHO हमारे देश को कंसिडर करता है कि हमारे देश में वो आंखों की बीमारी है जो पड़वाल होते हैं, आंखों में रोए हो जाते हैं जो बचपन में होते थे और वो ऐसे एरियाज में होते हैं जो डेवलप नहीं होते, गंदगी वाली जगह पर वो एक्टिव ट्रकोमा हुआ करता था। पर WHO एविडेंस ना होने की वजह से आज भी हमारे देश को मानता है कि हमारे देश में ट्रकोमाइटिस ट्रैगेसिस बहुत ज़्यादा है, तो उसका सर्वे 200 जिले में किया जाएगा और सर उसके प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर हैं। इसके अलावा स्टेट प्रोग्राम ऑफिसर ऑफ ब्लाइंडनेस हरियाणा के डॉक्टर जगदीप हैं, उन्होंने हमसे रिक्वेस्ट करी है कि हम कॉर्नियल ब्लाइंडनेस का भी सर्वे करें और हम बता पाए कि हरियाणा में कितनी कॉर्नियल ब्लाइंडनेस है, तो उसके लिए भी सर ने इनिशिएटिव लिया है कि हम पूरे हरियाणा में
कॉर्नियल ब्लाइंडनेस का सर्वे भी करेंगे और पता लगाएंगे कि आंखों में व्यक्ति में हमारे हरियाणा में कितनी कॉर्नियल ब्लाइंडनेस की प्रवणता है। और इसी के साथ मैं आप सबका धन्यवाद करना चाहूंगा कि मेरे को यहाँ पर फैसिलिटेट किया। थैंक यू। I fondly request Dr. Ambul Chanda, one of our founder patrons, to please come on the stage and take blessings from Maharaji. I would like to request Mr. Rajesh Gavaji, who is our camp coordinator for Gurugram district, to please come on the stage and bless. Dr. Ambul has been very instrumental in doing it. He is MDS and specialist in dental implants. Sir, once more. Sir, please look at. Thank you. Thank you, Dr. Ambuj. Please say a few words that how the dental. Hello. First of all, I would like to thank Shri Sadgurudev Maharaj-ji, Om Namah Hari Om Namah, Dr. Sumit Grover and all members and of Manthan Eye Health Care Foundation. So, Shri Maharaj-ji, as you all know, he is chairman of Manthan Eye Health Care Foundation and he is a very big inspiration for us all. And Guruji's Aashirwad is with us all. Then we get out of our clinic, the community, सोसाइटी की बेटर हेल्थ के लिए हम लोग कंटिन्यूस महाराज जी के आशीर्वाद के नीचे रहकर काम कर रहे हैं। तो जैसे कि महाराज जी ने बताया कि पहले महाराज जी की जो मंथन आई हेल्थ केयर फाउंडेशन थी, ये आई को लेके अवेयरनेस चला रही थी काफ़ी 34-35 सालों से। तो फिर महाराज जी से मेरी चर्चा हुई तो महाराज जी ने बताया ऐसे ऐसे हम लोग काम कर रहे हैं। तो मैंने कहा महाराज जी मुझे भी अवसर दिया जाए कि डेंटल का हम लोग भी इसके अंदर कुछ लेके आते हैं, बिकॉज जो डेंटल की बीमारियां हैं सिर्फ डेंटल तक सीमित नहीं है, वो पूरी बॉडी को अफेक्ट करती हैं। तो जैसे हमारी बॉडी का मेन एंट्रेंस पार्ट हमारा ओरल कैविटी मुंह है, अगर घर का द्वार ही साफ नहीं है, एंट्री गेट ही साफ नहीं है, तो गंदगी अंदर जाएगी जाएगी। तो हमने फिर एम्फसाइज किया महाराज जी के साथ मिलकर बॉडी के ओवरऑल हेल्थ को मेनटेन करने के लिए ओरल कैविटी की जो हाइजीन है वो अच्छे से हमें पहले मेनटेन करनी है, उसके लोगों को अवेयर कराना है। तो काफ़ी सारी बीमारियां हैं, बेसिक बीमारी जो सबको पता होगी डेंटल की पायरिया होती है, गम्स की बीमारी, वो शरीर की काफ़ी अन्य बीमारियों के साथ संबंधित है। तो जो स्टडीज बताती हैं कि जिन लोगों में जिन पेशेंट्स में शुगर है उनमें पायरिया ज़्यादा है और जिनमें पायरिया है उनमें शुगर ज़्यादा देखी गई है। पर अभी तक ये नहीं पता लगा कि शुगर की वजह से पायरिया है या पायरिया की वजह से शुगर है, पर दोनों का आपस में कोरिलेशन है। पहली दिक्कत तो शुगर के साथ पायरिया की, दूसरी थायराइड के साथ भी सेम है। जिन पेशेंट में थायराइड है उनमें शुगर ज़्यादा देख थायराइड है उनमें पायरिया ज़्यादा पाया गया, और जिनमें पायरिया है तो उसमें थायराइड भी ज़्यादा देखा गया है। और लेटर एज में, ओल्ड एज में 50 साल के बाद जिन पेशेंट में पायरिया, उनको डिमेंशिया की प्रॉब्लम की दिक्कत काफ़ी देखी गई है, जिनमें स्मरण शक्ति कम हो जानी एज के साथ साथ। तो हम लोग निगलेक्ट कर देते हैं कि दांतों के साथ हमें प्रॉब्लम बॉडी में और नहीं आ सकती, ये पायरिया से संबंधित है। तो हमारा डेंटल का क्या रोल है आई हेल्थ केयर फाउंडेशन के साथ, जो आई के साथ जो महाराज जी भी काफ़ी स्टडीज करते रहते हैं और सर्वे नई नई रिसर्च होती हैं, तो देखा गया है अगर डेंटल प्रॉब्लम आती हैं तो उसमें जो आई का प्रेशर है उसमें भी लो और हाई होने के चांसेस हो जाते हैं, जिस वजह से ग्लूकोमा के अटैक आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और एक नई स्टडी के अकॉर्डिंग जिन पेशेंट में आई की प्रॉब्लम है लाइक कैटरेक्ट है, ग्लूकोमा है, अन्य बीमारियाँ, उन पेशेंट के अंदर डेंटल कैविटीज कीड़े ज़्यादा पाए गए हैं। और जिनमें फिर उसको रेट्रोस्पेक्टिव वे में स्टडी किया, जिनमें कीड़े ज़्यादा हैं उनको फिर आई का चेकअप किया तो उनमें आई के इश्यूज भी ज़्यादा पाए गए। तो ये डायरेक्टली अभी साइंस क्लियर नहीं कर पाई है कि आई की वजह से डायरेक्ट डेंटल प्रॉब्लम आई है, डेंटल की वजह से आई में, पर हमें साइंस और सिम्टम मिल गए हैं कि दोनों का आपस में काफ़ी तगड़ा कोरिलेशन है। तो हमें दोनों ही चीज़ पर ध्यान दे के चलना होगा, आई के साथ भी और डेंटल के साथ भी। और डेंटल का एक नया रूप और सामने आया जो हम सब लोगों को नहीं पता, मतलब बहुत कम लोगों को पता है, 30-40% ऐसे अनडायग्नोज पेन है हेड, नेक, बैक, लोअर बैक, शोल्डर के, दे आर ओनली जस्ट बिकॉज ऑफ डिसअरेंजमेंट ऑफ अपर एंड लोअर टीथ एंड जोज। तो हम लोग दैट इज कॉल्ड न्यूरो मस्कुलर डेंटिस्ट्री। हम लोग परेशान हैं 15-20 साल से, माइग्रेन के डॉक्टर को दिखा रहे हैं, फिजिशियन को दवाइयाँ खा रहे हैं, तो एक बार अपना डेंटल चेकअप जरूर कराएं,
क्योंकि अगर दांतों की सेटिंग ऊपर वाले दांतों की और नीचे वाले दांतों की सेटिंग और ऊपर के जबड़े और नीचे के जबड़ों की, बिकॉज जो दांत हमारे किस में एम्बेडेड हैं जबड़ों में, अगर उनकी सेटिंग में अगर डिफरेंस है, संरचना सही नहीं है उनकी, तो हमें 30-40% ऐसे पेन है हेड के, नेक के, लोअर बैक, शोल्डर के दांतों की वजह से वो हो सकते हैं। तो एक बार डेंटल चेकअप जरूर कराएं, हो सकता है किसी को अपने माइग्रेन से या लॉन्ग टर्म लोअर बैक पेन से निवारण उसका हो जाए। तो इसी के साथ इन शब्दों को विराम देना चाहूँगा, महाराज जी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। थैंक यू डॉक्टर अंकुश फॉर सेक्टर गौरव भारद्वाज इज हेड ऑफ द डिपार्टमेंट ऑप्टोमेट्री स्क्रीनिंग कैंप्स इन हरियाणा, वेल नोन होम्योपैथिक फिजिशियन इन गुरुग्राम, टू प्लीज शेयर द स्टेज एंड फैसिलिटेट मिस्टर गौरव। जाते हैं एक 10 साल का बच्चा था जिसको कॉर्निया
टियर हुआ और साथ में उसका कैनालिफलाई रप्चर भी हो गया। जैसे ही वहाँ पे ऑप्टोम ने देखा, उनने उस टेली ऑप्थेल्मोलॉजी का जो पैनल था हमारा उस पर आगे भेजा, तो उसमें जो सबसे स्पेशल बात थी वो ये थी कि वो जो कैनालिकुलाई थी उस पर भी टीयर था। अगर उस पेशेंट को डायरेक्टली कोई भी सर्जन ऑपरेट करते और वो टीयर जो कैनालिकुलाई जो ट्यूब है अगर वो नहीं डाली जाती तो वो पेशेंट हमेशा उसको वाटरिंग का इशू रहता। बट उस पैनल की वजह से, उस सिस्टम की वजह से उसको डायरेक्टली एडवाइस किया गया और सारी प्रिपरेशन पहले से कर ली गई ताकि अगले दिन सुबह ही पेशेंट ऑपरेट हो जाए, क्योंकि अगर ज़्यादा डिले होता है तो निक्रोसिस होती है, स्टिचेस लेते हैं, प्रॉब्लम होती है, मार्किंग ज़्यादा होती है। और वो इस तरीके से कनेक्ट हो कि अगले दिन सुबह ऑलरेडी उसका सीटी सब कुछ हो गया और अगले दिन आके पेशेंट ऑपरेट हो गया और उसको वो जॉनसन ट्यूब डाल दी गई और पेशेंट अभी बिल्कुल पूरी तरह से हील है और वाटरिंग का इशू नहीं है। यानी कि विजन सेंटर्स में इस तरह की जो फैसिलिटीज है वो प्रोवाइड कराना बहुत इम्पोर्टेंट है, तब भी हम आगे बढ़ सकते हैं। और दूसरा, जैसे हम कहते हैं कि डेडिकेशन बहुत इम्पोर्टेंट है हमारे आई केयर सिस्टम में या किसी भी सिस्टम के अंदर, बट मुझे ऐसा लगता है जैसे कि मैं ऑलरेडी निरामय चैरिटेबल ट्रस्ट आहूजा डेंटल इंस्टीट्यूट में लास्ट 15 साल से काम कर रहा हूँ और जो मैंने रियलाइज किया वो ये है कि डेडिकेशन से ज़्यादा पेन होना बहुत जरूरी है। अगर आपके अंदर वो पेन है कि आपने आज पेशेंट को हेल्प नहीं करी और शाम को घर जाके दो रोटियां कम खबेंगी, तो वो जो पेन है वो आप जब रियलाइज करेंगे तब भी डेडिकेशन आ सकता है। बस इसी के साथ मैं अपना समाप्त करना चाहूँगा। Something swiftly. May I request Sumit Arora, Mr. Sumit Arora, to please come on the stage. He is, वो कहते हैं ना, हिसाब किताब के बिना कोई चीज पूरी नहीं होती है. And I request Mr. Amit Bhadwaj to please join the stage and facilitate our CS, CA, Mr. Sumit. He has been instrumental in the founding CS of our foundation. जो कि चीजें ट्रांसपेरेंसी से जो भी हो वो सब सीए ही आपको गाइड करते हैं। अगर आपका सीए ईमानदार है तो आपकी फाउंडेशन भी ईमानदार होती है। और हमारा जो दर्पण पोर्टल है मिनिस्ट्री ऑफ गवर्नमेंट का, दर्पण पोर्टल में रजिस्ट्रेशन का मतलब है कि आपकी फाउंडेशन की सभी चीज़ें अप टू डेट हैं, उसमें कोई त्रुटि नहीं है, उसमें कोई कोई भी ऐसी शेड नहीं है, ग्रे एरिया नहीं है, एवरीथिंग इज ट्रांसपेरेंट। एंड आई एम वेरी प्राउड टू से दैट मंथन हैज बीन रजिस्टर्ड विद द दर्पण पोर्टल एज वेल एज वी गॉट द ATG थिंग एज वेल। I invite everyone at this auspicious gathering for the lunch to be served at 12:30. So all are welcome to join the lunch at 12:30. Meanwhile, नहीं है और dedicated नहीं है। यहाँ पे सर ने भी बोला, डॉक्टर विनोद शर्मा सर ने भी बोला, साथ एक स्ट्रेंथ बन के खड़े रहे। और जैसे कि मैंने बोला कि प्राइमरी आई हेल्थ केयर जो प्राथमिक नेत्र चिकित्सा है वो पैरामेडिकल स्टाफ के बिना हो नहीं सकती है। तो आप आइए, मैं एक एक करके क्विकली बुलाता हूँ। कृष्णजीत पराशर हमारे वॉलेंटियर ऑप्टोमेट्रिस्ट, उनके पीछे पीछे मैं बुलाना चाहूँगा चंद्रन सिंह, और आई रिक्वेस्ट प्रवीण रशीद सर टू प्लीज कम ऑन द स्टेज। आई रिक्वेस्ट मिस्टर, तो जितना भी जैसा कि सर ने बोला कि फॉर्मलाइज होता है तो अभी तो डेटा भी हमें कलेक्ट करना है, उसके ऊपर रिसर्च भी करनी है, पॉलिसी भी बनेगी तभी। तो डेटा एंट्री ऑपरेटर का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है यूसुफ। आई रिक्वेस्ट रीमा टू प्लीज कम ऑन द स्टेज। प्लीज लुक हियर, आवर प्रेजेंट इंटर्न एट द विजन सेंटर ऑफ मंथना इंस्टीट्यूट। रीमा प्लीज बी कम ऑन द स्टेज। I request Bhavna Tyagi and Ms. Anupraksha Malik to please come on the stage. They have recently passed our internship. Sir, please look and completed here. 1 year at Manthan. I request Mohammed Awais to please join the queue. He is also associated optometrist at Manthan Eye Healthcare Foundation. Please look here, ma'am. After Oves, I also request Surbhi. She is also our optometrist volunteer at Manthan to please join the stage after Bhavna and Anupraksha. Surbhi.
यस प्लीज रुके सर स्टॉप सर एक बार थोड़ा हाथ लगा देंगे यस Anupraksi and Bhavna Tyagi, they have recently completed their internship and now are settled with a very good ophthalmologist of repute in Gurugram. They both got their job. Congratulations and best wishes for their future. After Surbhi, I request last but not the least, the most important person, Ms. Anuja, our optometrist. She is also an optometrist at Ahuja Eye and Dental Institute, seeing over the contact lenses section, I think. Thank you for your contribution, Anuja. Yes, please look here. Now, I will request the team from Entode Pharmaceuticals Private Limited celebration. But this year, due to COVID pandemic, he is not able to be to come here with us. So, but his team is always there, and they provide the medical facilities to our all camps, unconditional support. I request the team, Vivek ji, from NRI Farm, to please join the stage. Guruji, come in. Sare pharmaceutical wale friends ho, wo keh rahe hain meri photo khichi. Business without competition. I request Vivek ji from NRI Pharmaceuticals. Now we have Mrs. Seema Pahuja ji, she is our Nigam Parshad from Gurugram. Welcome ma'am. Wife of Mr. Bhakti Pahuja. Yes, please. लीडर है ये संपादक है एएमएम न्यूज़ के तो जो श्री महाराज जी के द्वारा कम्युनिटी अवेयरनेस का हमारा फाउंडेशन के जितने भी मैसेज आपको हर रोज मिलते हैं वो एएमएम न्यूज़ योगेश जी के द्वारा है एंड फेलिसिटेटिंग हिम इज मिसेस सीमा पहुजा द काउंसलर ऑफ आवर वार्ड 15 ऑफ डिस्ट्रिक्ट गुरुग्राम स्वामी जी थैंक यू सर थैंक यू ओम ओम सो दैट्स ऑल अबाउट द एंड ऑफ द फेलिसिटेशन सेरेमनी बट ऑल जैसे कि महाराज जी ने एक बार मुझे बोला था कि समाप्ति इज नॉट द एंड जो समाप्त शब्द होता है उसका मतलब होता है सम्यक प्राप्ति इट मीन्स द अकम्प्लिशमेंट जब आपको सम्यक रूप से यानी इन टोटैलिटी सब कुछ प्राप्त हो जाए एक अकम्प्लिशमेंट हो जाए एक चीज़ की तो उसको समाप्ति कहते हैं तो हमारी समाप्ति नहीं हुई है फेलिसिटेशन की इट इज एक्चुअली इट्स बिगिनिंग So I thank all the guests, dignitaries who have spared their time on this occasion of the 75th Independence Day of India and the, most importantly the Sunday, those who have come over here and
have been part of our beautiful journey of Manthan. Now I request everyone to please join us for the lunch. तुम्हारा वजन तो हल्का हो गया, हमारा नुकसान तो हुआ नहीं। इतनी देर मिलते हैं। Excuse me, ma'am. ये अभी डॉक्टर बन गए हमारे। ये देना। वो देना फल के, उसमें फल है शायद। एक और दो। तो यही गुड़गांव में? नहीं, मैं आर्मी कॉलेज में मेडिकल साइंस स्टूडेंट हूँ, मेरे पापा फौज में, तो मैं दिल्ली गवर्नमेंट में काम करती हूँ, मैं द्वारका में रहती हूँ। तो द्वारका तो गुड़गांव में है। उसके लिए भी सीनियर्स को और बोला जो उनकी फोटो मेरी फोटो में अंतर है। यस डॉक्टर साहब, इधर से निकल। गुरु स्वामी जी एक बार हाथ लगा था ना, आपके हाथ लगाना था, आशीर्वाद मिल जाता उसमें। तुम्हारे लिए ही वो मुरब्बे पर बड़े थे। सर एक फोटो फोटो हमेशा सही फोटो आ गए। हाँ जी मैम प्लीज। इधर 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 ये क्या हो गया?
पहले तो हमारे पास ए एम पी एम ये ऑपरेशन कर रहे थे, हम इनके घर चले गए सारा काम करके और फिर फोटो भेज दी और हम वहां से चले गए। ये फोटो देखे और एक साल से कह रहे कब आना है कब आना है। थैंक यू। इधर देखो सर, उधर ना देखो। घी बंटी में खाना है, घी बंटी में खाना है, मिल के। पहले ये बताओ ये दो हैं या एक है? वैसे गाय का घी मोटापा नहीं करता। ये देखो और तजर्बे दे। खाने तुम्हें तो मीठा खाना नहीं, ये तो खा सकते हो। ये तो आपका खराब फल है, पहले भी खराब था। चलो जी, आपने एक महीने बाद बात है ना, वहाँ गुर्दे का, वहाँ दिल्ली की बात करनी है, सारा एम्स का इनके पास गुर्दे वाला भी। ये देना भी स्कूल